हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज जाएंगे हम लोग स्प्लेंडर के टायर डलवाने। आओ मिलते हैं वहीं पे दुकान पे। गाइस हम आ गए टायर लेने। स्प्लेंडर में मोटे टायर डलवाएंगे सामने। ये एज टायर दुकान है, यहाँ से डलवाएंगे। अच्छी ग्रिप में मिल जाता है टायर। ये टायर से ये वाला पसंद आया अपन को। मेरा दोस्त आ रहा है गाड़ी लेके, फिर डलवाएंगे टायर। लगा दे, अंदर लगा दे। गाइस आ चुके टायर की दुकान पे, टायर डलवाएंगे। अभी एक्टिवा में डलवाया है हमने, आगे पीछे दोनों साइड डलवाया है। अच्छे प्राइस में मिल जाता है, सेकेंड हैंड रहता है, अच्छा टायर मिल जाता है। और टायर डलवाने आगे डलवाएंगे, पीछे यही रहेगा। सामने वाला चेंज कराएंगे। भाई पॉलिश कर रहे हैं अभी। गला डलवाएंगे, ना डलेगा मोटा टायर, मरगा डटवा देंगे। भाई पॉलिश कर रहे टायर। निकाल ले बाहर निकाल दो। भाई जी वाला टायर लगवा रहे हैं अपन आगे। 190/18 टायर है C8 का। गाइस पीछे पहले वाला ये 110/90/18 है, और अपन अब सामने 100/90/18 डलवा रहे हो। भाई डालेंगे अभी टायर। खोल रहा है भाई अभी, इसको निकाल के उसको फिट करेंगे। आगे का खोल दिया है। भवन भाई ने लाइट पकड़ के रखी है। भाई ने पॉलिश कर दिया टायर पे, मस्त चमक गया टायर। सारी गाड़ियों के टायर मिल जाते हैं यहाँ पे रखे हुए, जो गाड़ी की चाहिए मिल जाएंगे। अपने भाई निकाल रहा है टायर, फिर लगाएंगे। भाई ने निकाल दिया वाला टायर। भाई वाले टायर को चेक कर रहा है, कुछ खराबी तो नहीं है। निकाल दिया भाई ने टायर, अलग कर दिया टायर। रिंग में वाला टायर डालेंगे 190/18। टायर का निकाल दिया टायर, करो लुक चेक। भाई चेक कर रहा है टायर। रिंग में डालेंगे अब टायर, वो निकाल के रख दिया वाला। यहाँ डलेगा बेटे अपने भवन भाई, दुनिया काटते हुए लाइट पकड़ के। कसाने लगा ये भी। भाई वीडियो बन रही है, फटाफट फिट कर दूं। ट्यूब सही है ना? नई ही ट्यूब है ना, नया ही ट्यूब। बस थोड़ी देर में डल जाएगा भाई लोग। यहाँ लगवाएंगे इसको, दिखाते प्रॉपर फिटिंग के साथ।
टायर भी डल चुका है। बताना कैसा लगा, कमेंट करना, बताना आप लोगों को कैसा लगा टायर। डल चुका है टायर, बस फिट करना है इसमें। पीछे भी 110 90 18 डाला, ये 100 90 18 है। हवा भर रहा है भाई, टायर लग चुका है, पूरा प्रॉपर फिटिंग हो चुकी है, बस हवा भर के इसमें लगाना। ज़्यादा फ़र्क नहीं है, बस ये 100 90 18 ये वाला और ये 110 90 18 है। थोड़ा पतला टायर डलवाया आगे, मरगाट हटाना पड़ेगा इसलिए। बताना आप लोगों को कैसा लगा। मुझे तो सही लग रहा है, आप लोग बताना। मुझे पतला लग रहा है थोड़ा। ये गाड़ी भाई ने हवा निकाल दी वापस, अब वापस भरेंगे। पता नहीं क्यों निकाली, देखते हैं। वापस भर दी हवा, बस लगाना बस इसमें। बस अब फिट होगा, सब कुछ हो चुका है। मरगाट निकालना भाई पहले। भाई मरगाट खोल रहा है, मरगाट खुलवाना पड़ेगा जब जाके लगेगा। बहुत मोटा है मरगाट से। पकड़ना गाड़ी, पकड़ना भवन, गाड़ी पकड़ो। एक नट खुल गया है। भाई ने ज़्यादा बड़ा पेचकस वो पानी लिया है। मरगाट खुलेगा जब ये टायर डलेगा। बहुत मोटा है टायर इसलिए। बड़े तालाब के पास ही है, साइड में ही है कुंभ। भाई शर्मा गया, भाई शर्मा रहा है। पकड़ लेना यार। क्या लाइट छोड़ दे भवन, गाड़ी छोड़ दे आप। बची अभी ऑफिस में जो बनाते हैं ये लोगों की। फाइनल लुक निकल के आ चुकी है, देख लो कैसा लगा बताना। बहुत मेहनत लगी है डालने में, भाई ने करी है मेहनत। पीछे वाले टायर पे भी पॉलिश करा रहे। देखो भाई पॉलिश हो रही है, अच्छे से कर दो भाई, है अच्छे से कर दो, अच्छे से चमक जाए बिल्कुल, ऐसी कर दो। बाबा शाकी में पॉलिश हो रही है, बाबा शाकी में। बनाया है ना, मेरे काय पे इंस्टाग्राम पे ये तो यूट्यूब के लिए बना रहा था, अब इंस्टाग्राम के लिए भी बनाया है शॉर्ट्स, उसमें कर दूंगा वो। जिन किसी को भी काम करवाना हो भाई की गाड़ी पे, वो दुकान पे आ जाना। एस टायर की दुकान है, सारे टायर मिल जाएंगे आप लोगों को। ये भाई ने करे अभी टायर ये लगाया है और ये आगे वाला लगाया है। पूरा काम यहीं से करवाया हमने, पहले भी यहीं से करवाते थे, कई बार करवाया पहले भी। ये भाई की दुकान है, मोटू भाई की। फाइनली लुक चेक कर लो, ये फाइनल लुक निकल के आई है बाइक की मोटर टायर लगाने के बाद।
कमेंट करके बताना आपको कैसी लगी, फाइनल लुक है ये।